हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल लेट्स नर्चर आवर माइंड्स। बदलते मौसम के साथ कई बार एलर्जी हो जाती है, खांसी जुकाम हो जाता है, बुखार हो जाता है और ख़ास करके बारिश के मौसम में। तो इन सब चीज़ों से अगर बचना है तो अपनी इम्यूनिटी बढ़ानी पड़ेगी। और वो कैसे बढ़े, उसी के लिए आज मैं एक चाय का मसाला बता रही हूँ, जिसको अगर रेगुलरली हम यूज़ करते हैं तो हमारी इम्यूनिटी बनी रहती है। और अगर बाई चांस बीमार हो भी जाएं तो इसको यूज़ करने से हम बहुत जल्दी ठीक हो सकते हैं। इसमें मैंने सारे किचन के मसाले यूज़ किए हैं। जैसे ब्लैक पेपर, ये 15 ग्राम लिया है। ये बहुत ही अच्छा इंग्रेडिएंट है जो कि हमें कई सारी हेल्थ प्रॉब्लम से बचाता है। डाइजेशन के लिए अच्छा है, एफिशिएंसी बूस्ट करता है, इम्यूनिटी बूस्ट करता है। साथ में लिया है सिनेमन, 5 से 10 ग्राम लिया है। और ये भी बहुत, एक तो खाने को डिलीशियस तो बनाता ही बनाता है, लेकिन इसमें बहुत बड़ी मात्रा में पॉलीफिनॉल एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो एंटी इन्फ्लेमेटरी भी होते हैं, और ये भी हमें बीमारियों से के रिस्क से बचाता है। लिए हैं हमने क्लव्स यानी कि लौंग। स्टडीज़ में पाया गया है कि ये भी हेल्थ बूस्टर होते हैं, मतलब हमारी हेल्थ को सही करते हैं। इसमें एंटी माइक्रोबायल प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो हार्मफुल बैक्टीरिया को ख़त्म करती हैं। ये हेल्थ बेनिफिट इसमें बहुत ज़्यादा हैं। अगर इसको तो 5 या 10 लौंग एक गिलास पानी में उबाल के वैसे भी पिया जाए तो ये हेल्थ के लिए बहुत अच्छा रहता है। ग्रीन कार्डेमम, खुशबू आती है, बहुत अच्छी खुशबू आती है इलायची की। ये ब्रीदिंग को इम्प्रूव करती हैं। और इसके अगर इलायची खाई जाती है तो एयर पैसेज क्लियर रहता है, लंग्स तक हवा आसानी से पहुंचती है, ब्रीदिंग में प्रॉब्लम नहीं होती है, उसको स्टिमुलेट करती हैं ये। ब्लैक कार्डेमम, काली इलायची यानी कि मोटी इलायची, ये भी रेस्पिरेटरी सिस्टम को ठीक करने का एक नेचुरल रेमेडी है। रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम से हमें बचाता है। अस्थमा और कोल्ड और कफ में, ब्रोंकाइटिस में ये उस रेस्पिरेटरी ट्रैक को क्लियर रखता है। इम्यूनिटी बढ़ाने के साथ साथ बैक्टीरिया से होने वाली इन्फेक्शन से भी बचाता है, तो ये भी बहुत एक अच्छा इंग्रेडिएंट है। ड्राइड जिंजर, अदरक, सूखा हुआ अदरक, ये लगभग सबके घर में मिल जाता है क्योंकि कॉमन कोल्ड वगैरह होता है तो इसकी चाय बना के पी जाती है, बहुत अच्छा ये रहता है। ये अगर किसी को फ्लू से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो उसके लिए तो ये बहुत ही अच्छा एक मसाला है, बहुत अच्छा स्पाइस है ये, तो इसको भी मैंने इसमें शामिल किया है मसाले में। फिर हैं फेनल सीड्स। फेनल सीड डाइजेशन के लिए बहुत अच्छे होते हैं। ये विटामिन सी इनमें काफ़ी मात्रा में होता है, और अगर विटामिन सी है तो ये कफ एंड कोल्ड के लिए अच्छे होते हैं। इनमें पाइथोन्यूट्रिएंट्स होते हैं जो कि साइनस को क्लियर करने में और चेस्ट कंजेशन को क्लियर करने में बहुत मदद करते हैं। तो चलिए ये सारे देखिए आप एक एक करके सारे इंग्रेडिएंट्स। पहले दालचीनी, सौंठ या ड्राई जिंजर, काली मिर्च, लौंग, और साथ में मैंने मैक लिया है और ली है हरी इलायची और मोटी इलायची। अब मैक के बारे में बताएं तो ये नटमैग के जो सीड होता है, नटमैग का सीड, उसके ऊपर का एक बारीक लेयर होती है जिसको हाथ से उतारा जाता है। ये नटमैग से ज़्यादा बेनिफिशियल होता है, ये इसमें प्रॉपर्टीज़ नटमैग से भी ज़्यादा होती हैं, तो ये भी मैंने थोड़ा सा डाला है, लेकिन ये बहुत कम डालना होता है और आप चाहें तो इसको अवॉइड कर सकते हैं। अब एक एक चीज़ करके हम ग्राइंडर में डालेंगे क्योंकि हमको इसका बारीक पाउडर बनाना है, चाय का मसाला बनाना है। तो सारी चीज़ें हम ग्राइंडर में डाल के और उनको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए, सिनेमन को हमेशा तोड़ के डालना चाहिए, नहीं तो ये ब्लेड में फंस जाता है और ब्लेड टूटने का डर होता है। तो इसको तोड़ दें अच्छे से और फिर डालें। इसी तरीके से मोटी इलायची भी तोड़ के डालनी चाहिए। अब मैंने इसमें मैक लिया है, आप चाहें तो इसको अवॉइड कर दें। सब चीज़ जितने भी ये इंग्रेडिएंट्स हैं इसके, आपने इनकी प्रॉपर्टी देखी, मैंने स्लाइड में लिखा हुआ है, सारे के सारे इन्फेक्शन से बचाते हैं, एंटी इन्फ्लेमेटरी इनकी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, ब्रीदिंग प्रॉब्लम को सही करते हैं। खांसी जुकाम में खास करके नाक बंद हो जाता है तो उसको खोलने में बहुत हेल्पफुल होते हैं ये। और अगर इनका रेगुलर हम यूज़ करते हैं, बिल्कुल हम हेल्दी हैं तब भी अगर इनका यूज़ करते हैं तो बीमारी हमारे पास आएगी ही नहीं। और अगर सीज़न की वजह से कभी कभार बीमार हो भी गए तो आप इसकी चाय पी के देखिए,
ये बहुत तेज़ी से अपना काम करते हैं और एकदम बहुत ही अच्छा गुड फील फैक्टर आता है उसको चाय पीने के बाद। तो देखिए हमारा ये मसाला जो है वो पिस के तैयार हो गया। ये कुछ इस तरह का दिखेगा आपको। और बारीक करना चाहें कर सकते हैं, बट इतना काफ़ी है। ये मसाला हमें अब बिल्कुल ज़रा सा थोड़ा 1 कप चाय में हम सिर्फ टीस्पून की नोक पे जितना आता है, यानी कि 1 ग्राम के आसपास होगा, उतना ही मसाला डालना है। और बाकी को हम एयर टाइट ये देखिए इतना सा मसाला हमने 1 कप चाय के लिए लेना है। बाकी हम एक एयर टाइट कंटेनर में इसको डाल के रख देंगे ताकि ये ख़राब नहीं हो। इसमें मॉइस्चर नहीं जाना चाहिए। आप रूम टेम्परेचर पर इसको फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है, आराम से रख सकते हैं। बस ध्यान ये रखना है कि आपका जो कंटेनर है, जो बॉटल है, वो एयर टाइट हो। और जब आप इसमें से निकालें तो आपकी स्पून जो है वो सूखी हुई होनी चाहिए, गीली नहीं होनी चाहिए। तो ये कभी ख़राब नहीं होता है, बहुत अच्छे इसके रिजल्ट्स आते हैं और एक बार बना लिया तो महीनों तक चल जाता है। अब मसाला तो बन गया, अब चलिए बनाते हैं इसकी चाय। पहले 1 कप चाय के लिए पानी गर्म करने के लिए रखेंगे और उसमें मैंने बताया कि 1 टीस्पून की नोक पर इतना सा ही हमने मसाला डालना है। और वो मसाला डाल के इसको 2-3 मिनट के लिए पानी को पकने देंगे। पानी थोड़ा सा रिड्यूस हो जाएगा और उसके बाद हम इसमें डालेंगे जब 2-3 मिनट ये पक चुका होगा, ताकि इसके मसाले के पूरे एसेंस पानी में आ जाएं और ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा करे। फिर पत्ती डालेंगे, आप जितनी स्ट्रॉन्ग पीना चाहते हैं या कैसी चाय पीना चाहते हैं उस हिसाब से पत्ती डालें। मैं कम डालती हूँ पत्ती अपनी चाय में, ज़्यादा नहीं डालती हूँ। और उसके बाद जब वो उबल जाएगा तो दूध डालें जैसे नॉर्मल चाय बनाते हैं। अब ये बन गई आपकी चाय। बनने के बाद 1 मिनट के लिए इसको ढक के छोड़ दें और फिर छान के पी लें। बहुत बढ़िया चाय है ये, हेल्दी, टेस्टी और इम्यूनिटी बूस्टर। आप चाय में नहीं पीना चाहते हैं तो इसको दूध में भी पी सकते हैं। दूध में उबाल के अच्छे से और उसको पिया जाए तब ये उतना ही फ़ायदा करेगा। अगर आप इसको रेगुलरली यूज़ करते हैं तो बीमारी होने के चांस ख़त्म हो जाते हैं और अगर बाई चांस हो गई है तो बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। इसके आप पूरे फ़ायदे उठाएं, मेरे साथ बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।